घर में यार, रुके रुके रहो यार। वो उधर भराई है ना, तो उससे कहता कि थोड़ा देर और बढ़ा के खोदना है। कांटा साटा पहले हटा दियो तो जहाँ काम कर रहे हो यार, ये वो कांटा हटा पड़ा है, कुछ नहीं पड़ा। ठीक है, तो लेकिन भारी झंकड़ा